हे फैमिली, गुड मॉर्निंग। तो कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग अपना सेटअप चेंज करने वाले हैं और करने वाले हैं टुट्टू के साथ, क्योंकि ये बर्ड सेटअप काफी ज्यादा पुराना हो चुका है और काफी टाइम से हमारे पास न्यू पेट्स भी नहीं आए हैं। और ये इतनी ज्यादा गंदगी की वजह हमारे तोते ने सारा दाना पानी फेंक रखा है। अच्छा यार टुट्टू, तुम तो किसी काम के नहीं हो। अपना काम कर। अब वक्त है फिशेस की अपडेट देने का, और आप जैसा देख सकते हैं इसके अंदर एक भी फिश नहीं है। तो फिर मैं अपडेट किस चीज की दे रहा हूँ। हमारे पास बस ये रोजी बाबी बची हुई है, लेकिन कुछ दिनों में हमारा न्यू स्टॉक आने वाला है फिशेस का, तो वो देखना मत भूलना। टुट्टू, पहुंचो तुम अपने केज पर। गुड बाय, गया।